हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है फिर से मेरे चैनल पे जिसका नाम है पंजाबी ग्रिल। आज हम आपको सिखाएंगे बनानी चिकन बिरयानी। इसके लिए जो हमें सामग्री चाहिए उसके लिए आपके सामने हाजिर है। सबसे पहले लेंगे एक चिकन जिसमें हम डालेंगे बिरयानी मसाला, जीरा और धनिया का मसाला। उसके बाद हम लेंगे थोड़ा चाट मसाला, फिर हम डालेंगे थोड़ा जिंजर और गार्लिक का पेस्ट, ग्रीन चिलीज का पेस्ट, फ्रेश ग्रीन चिलीज, रेड चिली पाउडर और सॉल्ट टू टेस्ट। सभी चीज़ों को हम बीच में मिला देंगे। उसके बाद हम थोड़ा ऑयल लेंगे और इसे बाकी सब चीज़ों में मिला देंगे। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है योगर्ट यानी कि कर्ड। तो दोस्तों 1.5 पाउंड चिकन के लिए हमें चाहिए 1 कटोरी योगर्ट। इसके बाद हम अच्छे से योगर्ट और चिकन और बाकी मसालों को अच्छे से मिला देंगे। एक चिकन बिरयानी के मैरिनेशन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम चिकन को बहुत अच्छी तरह मैरिनेट करें। इसके लिए हम सारा चिकन और योगर्ट इसको अच्छे से मिलाएंगे। इसके बाद हम रेफ्रिजरेटर में इसे कम से कम 8 घंटों के लिए रख देंगे। 8 घंटे के बाद हम इसे बाहर निकालेंगे। अब जो चीज़ों की हमें ज़रूरत होगी बिरयानी बनाने के लिए वो है रेड अनियंस, कुकिंग ऑयल, फूड कलर, कढ़ाई चिकन मसाला, मीट मसाला और देगी मिर्च। दोस्तों लोग यूजुअली जो प्याज है वो फ्राई करते, पर हम इसे माइक्रोवेव में रखेंगे थोड़ा ऑयल डालकर। इससे आपकी जो प्याज है वो ज़्यादा ऑयली नहीं बनते। और हमें चीज़ें चाहिए होंगी जो कि हम चावल में डालेंगे बासमती राइस में, ग्रीन चिलीज, बे लीव्स, काली मोटी इलायची, हरी इलायची, लौंग और नमक। हमें बिरयानी के लिए चावल चाहिए जो बासमती राइस चाहिए। ग्रीन चिलीज को पानी में डालेंगे, इससे आपके चावलों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। साथ में डालेंगे तेज पत्ता यानी कि बे लीव्स, काली मोटी इलायची, कुछ लौंग और थोड़ा नमक और इसे बॉयल होने देंगे। इसके बाद हम एक पैन में थोड़ा ऑयल ले लेंगे ताकि जो चिकन हमने मैरिनेट किया था 8 घंटे के लिए उसे हम उस गरम तेल में डालेंगे और चिकन को कुक करेंगे। कम से कम 15-20 मिनट के लिए कुक करेंगे। जो हमारे बासमती राइस है उसको हम साथ दूसरे चूल्हे पर रखेंगे और चिकन को दूसरे चूल्हे पर पकाएंगे। ये चीज़ें साइमल्टेनियसली होनी चाहिए। इसके बाद हम रायते की तैयारी करेंगे। बिरयानी के साथ रायता बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए हम
रायते की तैयारी करेंगे। उसके लिए चाहिए हमें योगर्ट और बूंदी, उसके लिए चाट मसाला, लाल मिर्च और पुदीने का मसाला। इसको हम दही में डाल देंगे। बहुत ही सिंपल दही बनाएंगे, असली टेस्ट बिरयानी में। बूंदी के बीच में डाल कर रायता तैयार करेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, आपका रायता तैयार है। बाद जो हमने प्याज माइक्रोवेव में रखे थे वो हम निकाल लेंगे। देखिए कितना ब्राउन, कितना अच्छा ब्राउन कलर है। और साथ के साथ आपका चिकन भी ऑलमोस्ट डन हो गया और जो चावल हैं वो भी ऑलमोस्ट अबाउट 90% कुक हो गए। अभी जो चिकन कुक हो चुका है, इसके अंदर हम जो 90% कुक्ड राइस है उसको हम डालेंगे। इसको हम चिकन के ऊपर लेयर करेंगे। हमें जो चावल वो 100% नहीं बनाने, क्योंकि अभी हमें इसे दम देना होगा और इसके लिए हमें 90% कुक्ड चावल चाहिए। दोस्तों, अब चावलों के ऊपर थोड़ा फूड कलर डालेंगे। आप कोई भी कलर डाल सकते हैं। मैं यूज़ कर रहा हूँ ऑरेंज और येलो कलर। ये आपके चावलों में बहुत ही अच्छा रंग देगा। इसके बाद जो हमने प्याज तैयार किए थे, उसको प्याज को ऊपर चावलों के लेयर कर देंगे। इससे आपके चावलों में बहुत ही बेहतरीन टेस्ट है। और टेस्ट के लिए थोड़े काजू के पीसेस हम चावल के ऊपर से डाल देंगे और इसको ढक देंगे। 15-20 मिनट के बाद हम खोलेंगे और देखिए कितनी बेहतरीन बिरयानी आपके सामने तैयार हो चुकी है। एक बेहतरीन बिरयानी का राज यही है कि जो चावल है वो अलग दिखने चाहिए। जैसे मोती होते हैं वैसे चावल अलग दिखने चाहिए। देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये बिरयानी अच्छे से कुक हो चुकी है। एक प्लेट में डालकर सर्व करेंगे। साथ में जो रायता तैयार किया था वो साथ में सर्व करेंगे। सो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। थैंक